अगर आपको एक छींक आती है तो ये कोई परेशानी वाली बात नहीं, लेकिन अगर एक छींक एक स्पेल लेके आती है, उसमें 25 30 50 छींकें शुरू हो जाती हैं, तो ये आपके लिए वरिंग चीज है। फिर आप इंस्टेंटली कुछ चीज देखते हैं जिससे आपको रिलीफ मिल सके। तो मैं स्पेसिफिकली इस चीज के लिए आपको एक टैबलेट बताने जा रहा हूं जिसका नाम रिजिक्स है। रिजिक्स कॉमनली यूज होने वाली एंटी एलर्जिक मेडिसिन है, लेकिन ये स्पेसिफिकली इस चीज के लिए इस्तेमाल होती है। इसको आप अपने वॉलेट में रखें, जब आपको एक स्नीज आए और वो स्पेल लेके आए, उस खास मकसद के लिए आप यूज कर सकते हैं। आप एक छींक के बाद दोबारा वो स्पेल भूल जाएंगे और आपको दोबारा स्नीजिंग नहीं होगी। शुक्रिया।